Hello everyone, I am Vaishali. Our today's topic is pronunciation. इंग्लिश में जो भी लेटर्स रहते हैं उनका उच्चार कैसे करना चाहिए, बस इस 5 मिनट के वीडियो को देखने के बाद आपको हम एक लेटर का साउंड कभी ए आ और अ ऐसे क्यों करते हैं ये आपको 100% क्लियर हो जाएगा। कभी हम क्या बोलते हैं, फैट बोलते हैं, कभी हम एज बोलते हैं, कभी हम कंपेयर बोलते हैं, तो कभी हम ए लेटर को ए बोल रहे हैं, कभी अ बोल रहे हैं, कभी ए बोल रहे हैं। तो ऐसा क्यों होता है, चलिए हम देखते हैं कि ये जो वॉवेल लेटर्स है ये अपना साउंड कभी कभी चेंज करते हैं। मीन्स वॉवेल लेटर्स जो भी है ए ई आई ओ यू, इनके जो साउंड है फोनिक साउंड ए से ए होता है, लेकिन ये जो 5 वॉवेल लेटर्स है इनके साउंड कभी कभी अलग होते हैं। देखिए यहाँ पे लेटर ए को हम इन सारे उच्चारण के साथ बोलते हैं, ए आ और अ। फर्स्ट एग्जांपल देखते हैं, हम ए को ए कैसे प्रोनाउंस करते हैं। ए एप्पल, ऑल ऑफ यू नो there's a fat man with a bag। वहां देखिए बैग के साथ एक मोटा आदमी है। यहाँ पे देखिए फैट मैन बैग, यहाँ पे हम ए को ए प्रोनाउंस कर रहे हैं। कैश, बैंक, क्लैप, फैक्ट, ट्रैप, फैशन, यहाँ पे भी हम ए को ए ऐसे बोल रहे हैं। नेक्स्ट साउंड इज ए, एज, फेस, फेक, फेक यानी कि नकली, सेव, ब्लेड, हेट, केक। इन सारे वर्ड्स में हम ए लेटर को ए ऐसे बोल रहे हैं। राइट डेट एंड नेम ऑन द केक्स लेबल, यानी कि केक का जो लेबल है उसके ऊपर डेट और नेम लिखिए। इस वे से हम ए लेटर का उच्चारण कभी ए ऐसे करते हैं। नेक्स्ट इज ए अ। ए लेटर वर्ड्स में है और हम इस बार उसे क्या बोलने वाले हैं, ए अ। कंपेयर, वेयर, फेयर, डेयर, शेयर, टेक केयर, यानी कि ध्यान रखिए। तो यहाँ पे हम ए लेटर को ए अ ऐसे प्रोनाउंस कर रहे हैं। चलिए अब देखते हैं ए को हम आ कब बोलते हैं। द स्टार्स आर फार अवे, तारे बहुत दूर हैं। चार, हार, आंसर, डिमांड, ड्रामा, और यहाँ पे स्टार्स, आर, फार, इन सब में हम ए लेटर को आ ऐसे प्रोनाउंस कर रहे हैं और अवे में हम अ बोल रहे हैं, है ना। तो इस वे से आपको बार बार सुनने से ही वर्ड को कैसे रीड करना है और कैसे प्रोनाउंस करना है ये समझ में आ जाएगा। यहाँ पे देखिए ए लेटर को हम अ बोल रहे हैं। ऑलमोस्ट ऑल आर रेडी, जस्ट कॉल मी, आई विल ऑल्सो कम, यानी कि लगभग सभी तैयार है, मुझे भी आप बुलाओ, बस बुलाओ, मैं भी आ जाऊंगा। तो यहाँ पे ऑल, देन कॉल, ऑल्सो, ऑलवेज, वॉल, वाटर, ऑलरेडी, वार्निंग, यहाँ पे हर जगह हम ए को अ ऐसे प्रोनाउंस कर रहे हैं। अब देखते हैं ए को हम अ कब बोलते हैं। डोंट सर्च द एड्रेस अलोन, यानी कि अकेले पता मत खोजो। यहाँ पे एड्रेस और अलोन, इसमें हम ए को अ प्रोनाउंस कर रहे हैं। अहेड, पिलर्स, अगो, सेवरल, अग्री, एड्रेस, इन सारे वर्ड्स में हम ए को अ प्रोनाउंस कर रहे हैं।
तो यहाँ पे आपको ध्यान में यही चीज रखनी है कि जो भी वॉवेल लेटर्स है A-E-I-O-U, इन लेटर्स के साउंड कभी कभी अलग होते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेटर के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल।